फोल्ड कर दीजिए आप, देखो कितना फोल्ड हो रहा है। बस और नहीं हो रहा है ना? पेन दर्द है तो पेन हमको पेन हो रहा है दर्द है तो हमको बताओ। अभी पेन इसका हाँ अभी पेन हो रहा है ठीक है। नो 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 ये बंद कर दीजिए। ये तो ठीक है ठीक है। ठीक है, एकदम रिलैक्स, एकदम फ्री रखिए। नो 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 ठीक है, हो गया हो गया। एकदम फ्री रखिए, रिलैक्स, एकदम फ्री रखिए। ठीक है, रिलैक्स रखिए, एकदम फ्री, रिलैक्स। सो जाए, उठो मत, उठो मत, उठो मत। एकदम फ्री रहिए, लूज रखिए, बस फ्री रखिए अभी, रिलैक्स, लूज रखिए। अभी जा रहे हाँ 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 हैं? फ्री रखिए, जा रहे? हाँ हाँ ये हाँ बस। नमस्ते, खालिद मरमर चैनल में सबका स्वागत है। आज हमारे पास आया मिस्टर अरविंद है, वो फ्रॉम यूपी बनारस से आया। उसको आर्थराइटिस का प्रॉब्लम था, लेफ्ट लेग में नी जॉइंट का काफ़ी साल से प्रॉब्लम था। हम इनको पूछेगा क्या आराम मिला, कैसे, बोलिए। बहुत अच्छा लगा मुझे। बोर्ड पे मास्टर मनोज मिले। आई एम फ्रॉम वाराणसी और मुझे 3 साल से नी में प्रॉब्लम था, नी ऐसे मुड़ता नहीं था। बट दो बार इन्होंने दिया कुछ बोन सेटिंग किया, इससे कि मेरा रात में सोते समय जो नी लॉक होता था वो तो बिल्कुल बंद हो गया। एंड 70% मुझे रिलीफ। कितने साल से प्रॉब्लम है आपको? मुझे 3 साल से था। 3 साल से था एंड आई एम सेटिस्फाइड विद द थेरेपी। ओके।